भेजना। माकोविट, हैरी माकोविट ऑल्सो नोन एज फादर ऑफ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, हैरी। ठीक है, वॉट ही सेट, ही सेट हाउ टू कंस्ट्रक्ट अ एफिशिएंट कंट्री एंड देन अ पोर्टफोलियो व्हिच सूट्स यू द बेस्ट, व्हिच इज कॉल्ड एन ऑप्टिमल। One of the things we are studying is to study the stock market, and the purpose of studying in the stock market is to find out what portfolio should I construct which can satisfy me at a given level of risk and return. So what returns I should get at a given level of risk, kaise chunu wo portfolio, sabse pehla concept diya tha Markowitz, right? Inhone kya bola tha uske bare mein hum log baat karte hain. थियोरिटिकल कॉन्सेप्ट, बट ही वाज़ द वन जिसकी वजह से आज हम लोग उस पोजीशन पे पहुंच चुके हैं कि हम लोग खुद अपना पोर्टफोलियो एक लॉजिकल तरीके से बना सकते। इन्होंने ये कहा था कि आपको रिस्क और रिटर्न किसी भी पोर्टफोलियो का निकालना आता ही अपने सीखा हुआ है। उस रिस्क और रिटर्न को आप ग्राफ बिटवीन रिस्क एंड रिटर्न, risk would be on x-axis and return that has to be on y-axis. Combine all the available assets to construct the portfolio and you will get a universe of all the portfolios which are possible to be made in the stock market. Jitne bhi portfolios stock market mein ban sakte hain, jitne bhi assets hain, sabko combine karke banaiye, unka risk aur return calculate kariye aur uska यूनिवर्स ऑफ ऑल द पोर्टफोलियोस बन जाएगा। दिस इज अगेन अ वेरी वेरी थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट, राइट? बट दिस इज व्हाट ही सेड, कंस्ट्रक्ट द पोर्टफोलियो एंड अकॉर्डिंग टू द रिस्क एंड रिटर्न पुट देम ऑन द ग्राफ। सो वी हैव बीन रिप्रेजेंटिंग ऑल द पोर्टफोलियोस व्हिच आर पॉसिबल व्हिच कैन बी मेड इन द मार्केट, राइट? अब वी हैव टू चूज ओनली वन आउट ऑफ दीज। जितने पोर्टफोलियो बन सकते थे बन गए। हमको इन्वेस्ट करना तो हमको एक में ही इन्वेस्ट करना है, वो एक कौन सा होगा उसको चुनने का तरीका मार्कोविट्स ने दिया। ठीक है, व्हाट ही सेड वाज, नंबर वन, ऑल द रैशनल इन्वेस्टर की ग्रोथ इन्वेस्टर्स विल थिंक लॉजिकल, ऑल द रैशनल इन्वेस्टर्स विल टेक देयर डिसीजन ऑन द बेसिस ऑफ टू कॉन्सेप्ट्स। व्हाट टू कॉन्सेप्ट्स? If two portfolios have the same risk, you should be choosing the one which gives you high return, right? Choose the one whose return is higher. Or in other words, what if two portfolios have the same return, you should choose the one with the one having the lowest risk. Yeah. फिर क्या लॉजिकली ऐसा बोल सकते हो कि पॉसिबल है कि चांसेस और रिटर्न के 100%। रिटर्न के चांसेस तो कुछ भी हो सकते हैं, रिस्क के चांसेस कम से कम। 100% रिटर्न मींस व्हाट? मतलब गारंटीड रिटर्न। 100% रिटर्न का मतलब होता है 100 का 200 हो जाना। नहीं नहीं सर, गारंटीड। यू टॉक अबाउट गारंटीड रिटर्न, सो यस देयर दैट इज पॉसिबल, फॉर दैट यू हैव टू टेक जीरो रिस्क। If you don't want to take risk, invest in the government security. Bank mein FD bana lo 10 jagah. Aapko guaranteed paisa milega. Not in the stock market. No, no. Because stock market returns are based on what? Profit of the companies. And when we talk about the profit of the company, nobody can fix the profit. The company can fix the profits to a particular extent when they are using derivatives, when they are fixing up their prices. बट एज सच कोई भी पोर्टफोलियो कभी भी आप गारंटीड रिटर्न वाला नहीं बना सकते, एक्सेप्ट टू इन्वेस्ट इन द स्टॉक, इन द बॉन्ड मार्केट और इन मनी मार्केट, मे बी दैट इज ओवर द काउंटर स्टिल दैट इज रिस्की, और यू इन्वेस्ट इन द बैंक, राइट? नाउ अगेन कम ऑन टू दीज टू पॉइंट्स। चूज द वन
which have highest error. Let us look onto this graph. At this level of, if I keep on watching like this, so I find 1, 2, 3 points. So all these three portfolios are representing the portfolios which have the same risk. But the difference here is this is of less risk, this is Sidada, and this is highest risk. So at this level of risk, this is denoted by sigma p and denoted by rp. But at this level of risk, for these portfolios, this is the one which we have seen the highest risk. What should I do? Neglect the niche wala and choose the topmost. अगर इस तरीके से मैं आगे बढ़ता जाऊं हर लेवल पे देखो कि दिस लेवल ऑफ दिस इज गिवन द हाईएस्ट वन दिस वन एट दिस लेवल ऑफ दिस दिस इज गिवन द हाईएस्ट वन दिस वन एट दिस लेवल ऑफ दिस दिस इज गिवन द हाईएस्ट रिटर्न और ये नीचे के क्या हो गए मेरे काम के दुनिया के मैं अपने मेरे काम के नहीं कौन से काम के हैं सबसे ऊपर व्हाट क्राइटेरिया आई डिसाइडेड टू कॉल मिनिमम रिस्क और ऊपर जाओ यहां से देखो ये सबसे अच्छा इसका रिस्क सबसे कम है रिटर्न सबसे बराबर है इस तरीके से अगर हम देखते जाएंगे अलग अलग लेवल के जितने भी पोर्टफोलियो वो चुनाई चुनने को मिलेंगे दोज आई विल बी सिलेक्टिंग व्हिच आर लाइंग ऑन द लेफ्ट इसका मतलब इस कर्व के ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारे वो पोर्टफोलियो को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जो कि दूसरों से बेहतर है इस टर्म्स में इस क्राइटेरिया को फॉलो कर रहे हैं क्योंकि ये दूसरों से बेहतर है तो मेरे को अपना एक पोर्टफोलियो चुनना है वो कहां पे मिलेगा मुझे इसी कर्व के ऊपर मिलेगा नीचे वाले मेरे काम के हैं और वो सारे पोर्टफोलियो जो इस कर्व के ऊपर लाए करते हैं दे आर फॉलोइंग द प्रिंसिपल ऑफ डोमिनेंस Why? Because they have the best return at a given level of risk, or they have the minimum risk at a given level of return. So, what they are following? Why they are better? Because they are following the principle of dominance. And what the principle of dominance says is the fact a rational investor should think about investing. एक भी अगर इन दोनों criteria के लिए एक भी criteria complete होगा. Same बात होती है. Both are one and the same thing. आप यू देख लो कि तू जाएगा आप यू भी देखोगे तो इसके ही लेवल वाले तो उसकी इसमें तो लाइक टाइम कैपिटल है वो हाईएस्ट हो जाएगी तो तू बिल्कुल लोवेस्ट स्टेप को रिटर्न एट व्हाट लेवल ऑफ रिस्क कर रहा है वो याद आए दिस थ्री रिटर्न कैप बट व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट एट द मोमेंट वी आर टॉकिंग अबाउट रिस्क मुझे जो मेरा ऑप्टिमल पोर्टफोलियो चुनना है वो कहाँ पे लाइक करेगा इस कर्व के ऊपर लाइक करेगा और ये नीचे के जितने भी हैं ये मेरे काम के ऑल द डॉट्स ऑन दिस कर्व आर रिफ्लेक्टिंग दोज पोर्टफोलियोज विच आर फॉलोइंग द प्रिंसिपल ऑफ They are the best. That's why they are dominating on others. That's why we call them as principle of. Is it okay? It's called naam diya gaya hai efficient frontier. The frontier, the curve, which is the efficient above all the portfolios or over all the portfolios. We have to choose from the efficient.
sufficient frontier से जुड़े हुए कुछ बेसिक से क्वेश्चंस होते हैं, उनके बारे में मैं आपको बता दूं। पहला, frontier always will see a line on north west direction. The shape of this frontier is always heading towards north west. Right? Somebody, sometimes people ask, इसका शेप नॉर्थ ईस्ट क्यों नहीं हो सकता? तो आप बताइए क्या इसका शेप नॉर्थ ईस्ट हो सकता है? नॉर्थ ईस्ट होगा तो कैसा दिखाई देगा? सर वो रिस्क ज्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे इस लेवल ऑफ रिस्क पे हम इसको कंसीडर नहीं करेंगे, हम इसको कंसीडर करेंगे, इसके नीचे वाले अपने आप हट जाएंगे, तो इसका शेप कभी भी नॉर्थ ईस्ट जैसा नहीं हो सकता। ये पहली चीज। दूसरा सवाल पूछा जाता है कि क्या ये जो फ्रंटियर है ये डेंटेड हो सकता है? डेंट लग गया, डेंट लग गया तो अंदर पहुंचेगा, चिपका हो जाएगा। एक पॉइंट ए था, एक पॉइंट बी था, एक लाइन ए, एक लाइन बी, तो ये बना जो सी, सी कहाँ है? नीचे चला गया, डेंट लग गया। अब देखो ये बताओ, अगर एक पोर्टफोलियो ए है जिसका रिटर्न 10% है, एक पोर्टफोलियो बी है जिसका रिटर्न 20% है, इसके बीच में लाइक करने वाले जितने भी पोर्टफोलियोज होंगे, क्या उनका रिटर्न 10 से कम या 20 से ज्यादा हो सकता है? ना सर। सर वो नीचे तो जा रहा है, वो नीचे जा रहा है, लेकिन क्या ऐसा पॉसिबल है कि दो पॉइंट्स के बीच में अगर कोई पोर्टफोलियो हो तो उसका रिटर्न इससे ज्यादा और इससे कम और इससे ज्यादा ए और बी के बच्चे 20% में, तो इसके बीच में लाइक करने वाले जितने भी पोर्टफोलियो होंगे उनका रिटर्न और रिस्क हमेशा इनके बीच में था। अब अगर ये डेंट लग गया तो सी को बीच में था लेकिन वो नीचे पहुंच गया, इसका मतलब उसके ऊपर लाइक नहीं हो ही नहीं सकते। रिटर्न को आप वहां पे रिटर्न इज ऑलवेज टेकन ऑन वाई एक्सिस, बिल्कुल चला जाएगा ना रिटर्न। दिस इज 10%। एक बार आप स्लाइड बनाओ एक्सिस, हां अगर 10 20 उसी का कम लगा ना, ये रिस्क है, हां ये रिटर्न। ये सी ए का रिटर्न कितना था? 10। बी का रिटर्न कितना था? 20। तो उनका नीचे जाएगा 20 पॉइंट अगर आए तो उसका जो आना चाहिए और बीच के बीच में कोई भी फिर वो पॉइंट नीचे है ना, फाइव पे चला जाएगा। यहाँ पे गाड़ी की टोल के एक्सीडेंट हुआ और ये पॉइंट घुस के कहाँ चला गया? यहाँ चला गया, रुक गया ना, नीचे चला गया, ये गैप बढ़ गया। इनका ये कहना, सवाल समझिए ध्यान से, इनका ये कहना है कि मार्कोविट्स का फ्रंटियर कभी भी डेंटेड नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि अगर डेंट लगेगा तो ये जो बीच वाला पॉइंट है ए और बी के बीच में जो सी वाला पॉइंट था उसका रिटर्न ए और बी से अलग हो जाएगा, जो कि हो ही नहीं सकता। Because in between the two portfolios, if you're talking about third portfolio, the return of the third portfolio will always be lying in between A and B. It cannot be less than A or greater than B. ये logic है, you cannot do that. अगर आप A और B को मिला के कोई भी portfolio बनाओगे, दोनों को मिला के, दोनों के बीच में मतलब दोनों को मिला के बनाएंगे, अगर दोनों को मिला के अगर आप कोई भी portfolio बनाओगे, मान लीजिए A का return 10%, कैसे बनता है? और भी को मिला के, दोनों पोर्टफोलियो को मिला के तीसरा पोर्टफोलियो समझ लो, ये जितने भी कार्ड हैं, ये जो भी कार्ड है, जितने भी पॉइंट्स, कार्ड इज मेड अप ऑफ डॉट्स एंड पॉइंट्स, दीस पॉइंट्स आर रिफ्लेक्टिंग अ पोर्टफोलियो। कैसे बनता है ये पोर्टफोलियो समझो, आपके पास दो ही ऐसे के, एक ए एक बी, राइट? ए और बी के बीच में मैं कितने भी पॉइंट्स वाले पॉइंट्स बना सकता हूँ, मतलब पोर्टफोलियो बना। मान लो मेरा एक पोर्टफोलियो है यहाँ पे जिसका नाम सी, सी एग्जैक्टली और बी के बीच में, तो कैसे बना होगा? मान लो आधा पैसा ए का, आधा पैसा बी का, तो जो सी बना है उसका जो रिटर्न होगा वो क्या होगा?
10% plus half of 20%. 10% was the return of A and 20% was the return of A. So C का return कितना आएगा? Negative point. तो आप कभी भी कोई भी portfolio A और B को मिला के इस तरीके से अगर बनाते हो तो आपको कभी भी जब कुछ पैसा A में लगाओगे कुछ पैसा B में लगाओगे तो या तो आप 10 पे आओगे या 20 पे आओगे या 10 और 20 के बीच में आओगे. जब proportion of the fund जब आपको 75% of the fund in B and 25% on A has been like here and the return of this portfolio would be 17.5. If I put 75% there and 25% there, I'll be lying here. The return of this portfolio would be 5.5%. तो इसी तरीके से आप बीच में लाइक करने वाले जितने भी डॉट्स हैं वो पोर्टफोलियो और कैसे बने कुछ पैसा ए में और कुछ पैसा बी में मिला के बने और नेचुरली आप इनका एनालिटिकली देखिएगा तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि ए और बी के बीच में लाइक करने वाले सारे रिटर्न्स ए और बी के बीच में होंगे. ए और बी से अलग हटके नहीं हो सकते. अब अगर ये नहीं हो सकते तो ये डेंटेड कभी भी नहीं हो सकते. मार्कोविट्स का जो एफिशिएंट फ्रंटियर है उसकी दो खासियत समझ लीजिए. इसका जो शेप है वो नॉर्थ वेस्ट की तरफ हेड होगा और वो कभी भी डेंटेड नहीं हो सकता. मार्कोविट्स की गाड़ी कभी नहीं ठोक सकती. ठीक है, एक छोटा सा पॉइंट और है मैं बता देता हूं. मार्कोविट्स के ऊपर लाइक करने वाले दो पोर्टफोलियो आपस में कॉर्नर पोर्टफोलियो के नाम से भी जाने जाते हैं एक कंडीशन पर. व्हाट इज दैट कंडीशन टू बी अ कॉर्नर पोर्टफोलियो? इफ इट इज अ पोर्टफोलियो कंसिस्टिंग ऑफ टू स्टॉक्स एक्स एंड वाई. B is another portfolio consisting of P stocks X, Y, and Z. A और B में दो स्टॉक सेम है, B के पास एक एक्स्ट्रा है, तो A और B कहलाएंगे कॉर्नर पोर्टफोलियो. A and B would be called as corner portfolios if A and B have the same stocks of one X. But from that, अगर यहाँ पे C होता मान लीजिए, C के पास केवल X होता, तो इसमें से C और A और C और B में कौन-कौन से कॉर्नर पोर्टफोलियो हैं? C और A दोनों को कॉर्नर पोर्टफोलियो का नाम दिया जाएगा क्योंकि C के पास जो है वो A के पास उसके अलावा A एक्स्ट्रा है. एक एक्स्ट्रा हो सकता है. A और C कॉर्नर पोर्टफोलियो है, A और B भी कॉर्नर पोर्टफोलियो है, लेकिन C और B नहीं है. केवल फर्क कितने का होना चाहिए? ठीक है, मानना तो इज इट क्लियर? नाउ हाउ टू चूज द बेस्ट आउट ऑफ सो मेनी ऑन द फ्रंटियर, उसके बारे में बात करें. एफिशिएंट फ्रंटियर के बारे में आप समझ गए हो. अब हम लोग बात करते हैं एक और पॉइंट की जिसका नाम है इंडिफरेंस स्टॉक. पढ़ा मैंने इंडिफरेंस स्टॉक? आई विल टेल यू व्हाट. मालूम दो पॉइंट पे जिनका रिटर्न सेम होता है. चलो कोई नहीं, कोई बात नहीं, समझो. इंडिफरेंस कर्व का यूज हम लोग कई जगह कर सकते हैं. प्रोडक्शन में भी हो सकता है, कंजम्पशन में भी हो सकता है, और इवन रिस्क और रिटर्न में. इंडिफरेंस कर्व का मतलब क्या होता है उसको जानने के पहले आपको याद हो मैंने आपको बताया था शुरुआत में फर्स्ट क्लास में द डिफरेंट क्लासेस ऑफ एसेट्स. रिस्क फ्री हो गया तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी हो गई, उसके ऊपर गए तो बॉन्ड और डिबेंचर्स हो गए, उसके ऊपर गए तो म्यूचुअल फंड्स हो गया, उसके ऊपर गए तो इक्विटीज हो गई, उसके ऊपर गए तो क्या हो गया वॉरेंट्स आ गया, उसके बाद क्या है एफ एंड ओ आ गया, उसके ऊपर गए तो क्रिप्टो करेंसी. तो ऑल दीज एवेन्यूज आर अवेलेबल. और हमने वो ग्राफ किसके बीच में बनाया था? रिस्क और रिटर्न. अभी भी हमने रिस्क और रिटर्न के बीच में ग्राफ बनाया जो कि मार्कोविट्स का फ्रंटियर रिप्रेजेंट करता था. लेकिन इसी रिस्क और रिटर्न के ग्राफ के अंदर हम आपकी चाहत का ग्राफ बना सकते. अभी मार्केट की अवेलेबिलिटी मतलब पोर्टफोलियो मैनेजर ने क्या चुन लिया? एफिशिएंट फ्रंटियर चुन लिया. अब हम अपनी चाहत का ग्राफ बनाए. चाहत का ग्राफ कैसे बनता है? वो वही है रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ जो अपने शुरू में बना था. कैसे बनता है जानने की कोशिश करें.
बेसिकली कहा जाता है कि देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ इन्वेस्टर्स और थ्री टाइप ऑफ पीपल इन द मार्केट. आई शुड नॉट यूज द वर्ड इन्वेस्टर, देयर आर थ्री टाइप ऑफ पीपल इन द मार्केट. एक आदमी है तो बोलता है मेरे को जितना रिस्क लूंगा ना मैं उतना ही एडिशनल रिटर्न मुझे चाहिए. If I increase my risk by 20%, you know how to calculate the risk. You expect that your return should also be increased by 20%. See, if I plot the graph between the risk and return for such type of people, those who are expecting the same risk and the same incremental return, for them, the graph will be a straight line. Is it clear? Is the straight line ka matlab kya aur ye kya represent karta hai? अगर कोई बैंक है जो आपको 8% रिटर्न दे रहा है, रिस्क फ्री रिटर्न कहलाता है, तो अगर आपको 8% यू नहीं मिल रहा तो बोलता है थोड़ा सा ज्यादा रिटर्न चाहिए. तो आप बोलोगे भाई थोड़ा सा ज्यादा रिस्क लेना पड़ेगा, तो कहां लगाए पैसा? बोले साहब बॉन्ड में लगा लो. कितना रिटर्न मिल जाना चाहिए? थोड़ा सा ज्यादा. अगर मैं रिस्क ले रहा हूं तो बॉन्ड से डिबेंचर्स में 8 से ज्यादा. कितना ज्यादा? बोले 10 ले लो. तो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि बॉन्ड्स में आपको कितना रिटर्न मिल जाए? 10% मिल जाए. नहीं यार, तो 10% से काम नहीं चलेगा, मुझे और ज्यादा रिटर्न चाहिए. बोले म्यूचुअल फंड में लगा लो. तो बॉन्ड अगर आपको 10 देना है और गवर्नमेंट का रिस्क भी आपको 8% दे रहा है, तो आप बोलो म्यूचुअल फंड में कितना मिलेगा? 15% मिलना चाहिए कम से कम. Your expectation for the mutual fund is 3%, you are ready to increase your risk. A person in wants to increase more risk, so aap bolo equity mein laga lo. 25% to index mein sab uspe. So what exactly you are doing? When bank is giving you 8%, you have the series of your expectation for different avenues. As you want to take the more risk, you can take or you can expect higher return, right? So according to your taste, according to your capacity to take the risk at that given moment of time, your expected returns are being decided by you. मेरको इतना इतना तो कम से कम चाहिए. अगर मैं ज़्यादा risk नहीं लेता, मैं risk भी लेना चाहता, तो मेरको 8% पे वही खुशी मिलेगी जो equity में मुझे 25% पे मिल रही है. अगर मेरे पास ज़्यादा risk लेने की capacity होगी, मैं equities में 25 पाके उतनी ही खुशी कमा पाऊंगा जो मुझे कम risk में 8% पे मिल रही है. आई एम हैप्पी. लेकिन इसीलिए इसका नाम इंडेक्स ऑफ स्टार्स. डिग्री ऑफ सक्सेस सेम ग्रोथ, योर डिग्री ऑफ सेटिस्फेक्शन इज सेम ग्रोथ बाय गेटिंग 25 इन रिस्की एंड बाय गेटिंग 8% इन रिस्क. कम पैसे होते हम वड़ा पाव खाके खुश हो जाते हैं, और ज्यादा पैसे आते तो हम बर्गर खाके खुश हो जाते. खुशी वही है, डिपेंड करता है मेरे पास पैसा कितना है. अभी आगे बढ़ते हैं. अगर कोई बैंक आ जाता है मार्केट में, नया नया खुला है बैंक, गवर्नमेंट का रिस्क के बैंक है, वो 9% रिटर्न दे रहा है, तो क्या आप 8% पे रहना पसंद करोगे? आप फट से उठा के अपना पैसा कहां डालना पसंद करोगे? कि मेरी चाहत है. अरे 9 का 9 भी हो जाएगा तो हम वहां जाना पसंद करोगे. 9.1 भी होगा तो इन्वेस्टर एक रैशनल अगर होगा तो वो 9 पे नहीं लगाएगा, 9.1 पे लगेगा. अगर आपके यहाँ पे 9% रिटर्न देगा तो क्या बॉन्ड में आप 10 लेके खुश होगे? आपकी पूरी की पूरी लाइफ कहां से चल जाएगी? वो बोलेंगे कि साहब बैंक में अगर 9 मिल रहा है तो बॉन्ड में मेरे को कम से कम 15 मिलना चाहिए, म्यूचुअल फंड में मेरे को 20 मिलना चाहिए, इक्विटीज में 30 मिलना चाहिए, 35-36 मिलना चाहिए. नौ की जगह 9 तो सभी को मिल रहा है. काश कोई बैंक होता तो 9.25 दे देता. आप क्या बोलते हैं? मान लीजिए यहाँ पे आने का पूरी की पूरी लाइन का शिफ्ट करूं, इस इंडिफरेंस स्टॉप से ज्यादा खुशी कहां पे मिली? इससे ऊपर वाले इंडिफरेंस स्टॉप पे. कितने भी इंडिफरेंस स्टॉप आप बना सकते हो, सबसे ज्यादा खुशी कहां मिलेगी मुझे? सबसे हर इंसान भगवान के पास ऊपर जाना चाहता है, तो उसकी खुशी कहां है? ऊपर. कितने भी इंडिफरेंस कर्व हम लोग बना सकते हैं. ये कॉन्सेप्ट बेसिकली क्लियर हो गए. दो इंडिफरेंस कर्व कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकते. क्यों नहीं कर सकते? आप सोचिएगा इसके बारे में. मैं आगे बढ़ता हूं.
पैरेलल क्यों रहते हैं, क्यों नहीं काट सकते, मेरा सवाल यू। देखिए आप ऊपर जाओगे तो आपका डिग्री ऑफ सेटिस्फेक्शन ज्यादा होना चाहिए ऊपर में, नीचे में कम होना चाहिए। अगर कट गया तो दो पॉइंट कॉमन हो जाएंगे, और दो पॉइंट कॉमन हो जाएंगे तो वो कॉन्ट्रडिक्ट हो जाएगा। वाओ, तो आसन बदल गए हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। तीन टाइप के लोगों की मैंने बात करी है, एक जिनके बारे में आपने बात करी वो है ये वाले लोग जिनका रिस्क और रिटर्न एक्सपेक्टेशन सेम था, इंक्रीमेंटल रिस्क शुड बी इक्वल टू द इंक्रीमेंटल रिटर्न, दिस इज व्हाट दे एक्सपेक्ट। कई लोग होते रिस्क लवर्स, रेस मूवी के हीरो हीरोइन। मैं बोलता हूं साहब 2 रुपए दूंगा यहां से वहां कूद जा, तो 2 रुपए के लिए कूदता है। उसको 2 रुपए में मजा नहीं है, उसको कूदने में मजा, और उसके ऊपर जो छोटा सा भी रिवॉर्ड। सो व्हाट इज एग्जैक्टली हैपनिंग, छोटे से रिटर्न में आप ज्यादा रिस्क लेने को तैयार। यू लव टेकिंग रिस्क, तो इतना पैसा लगा इतना कमा लेगा एक घंटे, एबनॉर्मल गेन्स हो रहे हैं। सो दोस पीपल दोस हु वांट टू एंजॉय रिस्क, व्हाट दे वुड बी डूइंग, वो बोलेंगे 2% एडिशनल रिस्क ले रहा हूं, मेरे को 1% रिटर्न मिल जाए कोई मजा आ जाएगा। मैं अगर अपना रिस्क 10% बढ़ा रहा हूं तो 5% भी रिटर्न मिल जाएगा चलेगा। मैं अपना 20% रिस्क बढ़ा रहा हूं तो 15% भी रिटर्न ज्यादा मिल जाए तो चलेगा। दे आर रिस्क लवर्स, ये रिस्क जितना बढ़ रहा है उससे कम रिटर्न बढ़ रहा है फिर भी वो खुश है। दे आर मोर ऑफ अ स्पेकुलेटिव टाइप ऑफ, और ज्यादा तो गैम्बलिंग में डाल। इनका ग्राफ कैसे बनेगा, ये कम बढ़ रहा है तभी भी कहते हैं ज्यादा बढ़ रहा है और रिटर्न कम बढ़ रहा है, इनका ग्राफ बनेगा वो सीधी लाइन ना बनते हुए मानी कैसे बनेगा। दिस इज हाई एंड द चेंज हियर इज, सो वी कॉल सच टाइप ऑफ पीपल दोज हु लव टेकिंग रिस्क, दिस the increase in risk for such type of people is greater than the incremental. They are risk lovers. ये भी हमारे काम के नहीं है, फिर काम के कौन है। अब आइए तो कुछ आप वही बता देते जो काम के। हम लोग वो हैं जो इन्वेस्टर्स हैं। इन्वेस्टर्स कौन होते हैं, रिस्क एवर्स, दे अवॉइड टेकिंग, बट व्हेनेवर दे टेक रिस्क दे वांट कॉम्पनसेशन। तो अगर कोई बंदा रिस्क ले रहा है 10% एडिशनल, तो वो चाहेगा कि मुझे कम से कम 14% रिटर्न मिले। अगर कोई बंदा 15% रिस्क ले रहा है तो चाहेगा कम से कम 100% रिटर्न मुझे मिले। तो द इंक्रीज इन रिस्क एंड इंक्रीज इन रिटर्न, व्हेन यू कंपेयर दैट, इंक्रीमेंटल रिटर्न शुड बी मोर एज कंपेयर टू द इंक्रीमेंटल। ही वांट कॉम्पनसेशन फॉर टेकिंग रिस्क, उसको रिस्क से डर लगता है इसलिए उसको क्या चाहिए, कॉम्पनसेशन चाहिए। कॉम्पनसेशन इज व्हाट, जितना बढ़ गया वो तो ठीक, उसके ऊपर एक्स्ट्रा ऑन मिलना चाहिए। ये लोग इन्वेस्टर्स की कैटेगरी में आते हैं और इनका रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ रिस्क भी तो है, पैसा डूब भी तो सकता है। पैसा कम लग रहा है, आप नंबर ऑफ शेयर्स भले ही ज्यादा खरीद रहे, उसका मतलब ये थोड़ी ना है कि वो स्टॉक्स बहुत सक्सेसफुल स्टॉक्स, उनके पैसा वैल्यू कम क्यों होती जा रही है। जेट एयरवेज की वैल्यू घटती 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 कितनी कम हो गई थी, तो
आपको मन में था कि जेट को कोई खरीद लेगा इसका शेयर का प्राइस फिर से बढ़ जाएगा। येस बैंक में भी यही लग रहा था लोगों को कि इसका शेयर का प्राइस 6-7-8 रुपए हो गया, अब एकदम से कोई ना कोई गवर्नमेंट बैंक को डूबने नहीं देगी, कोई ना कोई आके बचा लेगा। लेकिन उसके जो हालात थे उसमें तो ये सामने समझ आ रहा था कि इसके फंडामेंटल बहुत खतरा हो गए, उसको एक्स्ट्रा कोई इन्वेस्टर चाहिए उसको बचाने के लिए, वो पेनी स्टॉक्स की कैटेगरी में आ गए। बट लोग उसमें उम्मीद करते हैं, ना भी हो तो क्या करोगे आप, तो दैट रिस्क इज ऑलवेज। Yes, you cannot calculate the return or risk in terms of absolute figures. It has to be in terms of percentage. मैंने 1000 रुपए कमाए, आपने 1000 रुपए कमाए, किसने ज्यादा कमाया, आपने डिस्कस किया था ना एक बार। आप बोलोगे दोनों का सेम तो है सर, मैंने 1 घंटे में कमाया, इसने 10 साल में कमाया। तो यू हैव टू व्हेन यू हैव टू कंपेयर इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, वही आपको एब्सोल्यूट रिटर्न पर। ठीक है, हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, हम लोग की बात कर रहे हैं इन्वेस्टर्स, और इन्वेस्टर का रिस्क ट्रेड ऑफ कैसे बन रहा है, हर आदमी क्या चाहता है, उसको ज्यादा से ज्यादा रिटर्न, ही वांट्स टू गो अप। सो दिस इज वन, दिस इज टू, व्हाट वुड बी योर चॉइस। इन पे आ जाओगे तो बोलोगे 4 क्यों नहीं मिलेगा, 4 पे आ जाओगे तो 5 क्यों नहीं मिलेगा, कहां रिस्क कम हो रहा है। सेम रिस्क पे अगर ज्यादा रिटर्न मिल रहा तो मैं कहां जाना चाहूंगा। A bank is offering you 8% return. There is another bank which is offering you 9% return. Right? आगे समझ में। दूसरा 10 मिलेगा तो बोले 11 क्यों नहीं मिलता, 11 मिलेगा तो बोले 11.5 क्यों नहीं मिलता, 11.5 मिलेगा तो बोले 12 क्यों नहीं मिलता। हमेशा हम लोग की एक्सपेक्टेशन क्या होगी, ज्यादा होगी, 0.1 ही ज्यादा दे दो। But what you want is you can have 10% of individual stocks which is reflecting your expectations. And what we want is we want to go up. अगर टू ज्यादा अवेलेबल होता मैं 2 पे जाना पसंद करता, मैं 1 पे बीच में बना है। और मार्कोविट्स का जो मार्केट की अवेलेबिलिटी के अंदर जितने भी पोर्टफोलियोस थे जिनको अपने फिल्टर करके एफिशिएंट फ्रंटियर बना लिया था कि भाई ये पोर्टफोलियो सबसे अच्छे है, वो भी किस किस के बीच में बने थे, रिस्क और रिटर्न के बीच में बने थे। अब अगर इन दोनों को मैं मर्ज कर लूं ग्राफ को, तो ये मेरा मार्कोविट्स का फ्रंटियर, मार्कोविट्स फ्रंटियर क्या बता रहा है, ये सारे पोर्टफोलियोस बता रहा है जो कि मार्केट में अवेलेबल है, किस किस के बीच में बनाया था हमने ग्राफ, टोटल रिस्क एंड। अब मैं इन डिफरेंस का बनाना चालू कर दूं, suppose 1, 2, 3 and 4 are my end difference curves. So 1 एक ऐसा end difference curve है जिसको मैं मार्कोविट्स का portfolio तो दिखाई देगा, लेकिन 1 से बेहतर मैं कहाँ जाना पसंद करूंगा, 2, लेकिन 2 से भी बेहतर कौन सा होगा, क्यों, क्योंकि 3 एक ऐसा पॉइंट है 3 के ऊपर जो कि मार्कोविट्स में भी लाया कर रहा हूँ सबसे ऊपर है, 4 पे मैं जाना चाहता हूँ लेकिन मार्केट में कोई भी अवेलेबिलिटी नहीं। So what should I do? I will choose the one which is tangent or which is common to both and which is tangent to not only the market frontier but also my difference curve which is on the opposite point. तो 1 पे जाना पसंद नहीं करूंगा, 2 पे जाऊंगा क्योंकि इंडिफरेंस का और ऊपर है, 2 से ज्यादा मैं 5 जाना पसंद करूंगा, 3 पे जाना पसंद करूंगा, 3 एकमात्र ऐसा इंडिफरेंस कर्व है जो मार्केट्स पे भी लाइक कर रहा है और मेरी चाह पे भी लाइक कर रहा है। राइट, तो हमने क्या किया, 2 चीजों को मिला लिया, 1 जो है और दूसरा जो मेरी चाह, जाना तो और ऊपर चाहता हूं लेकिन मिल नहीं पा रहा क्योंकि मार्केट में इतना ज्यादा रिटर्न देने वाला है। ये जो पॉइंट ऑफ टेंडेंसी है, दिस इज पॉइंट O और इस O को ऑप्टिमल पोर्टफोलियो। इन्वेस्टर और एक्सप्लोरर दोनों के इंडिफरेंस कर से कुछ आप समझो, अगर आपका रिस्क लो हो तो उसका कर्व कैसे बन, दूसरे बंदे का ऐसा बनता हो, जो समझो हमको चूज कौन सा करना, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं,
इन्वेस्टर्स के लिए, तो इन्वेस्टर्स कौन से वाले क्राइटेरिया को फॉलो करते हैं? एक का शेप ऐसा, मार्केट कंट्री का शेप, दोनों जब मिलेंगे तो एक पॉइंट ऑफ टेंडेंसी तो आएगा ही आएगा, वो पॉइंट ऑफ टेंडेंसी आपका क्या डिसाइड करेगा, वो आपका ऑप्टिमल। आप सीधी लाइन वालों के लिए भी इसको बना सकते, सीधी लाइन क्यों जा रहा है, ये वन लाइन दे लो, एक टेंजेंट तो करेगा ही। इंडिफरेंस कर्व कैन बी शोन इन स्ट्रेट लाइन फॉर्मेट ऑल्सो और इन द कर्व फॉर्मेट ऑल्सो। लेकिन अगर इन्वेस्टर की साइकोलॉजी को ध्यान में रख के बात करें, हम लोग इसको हमेशा इस वाले कर्व को मान के चल रहे हैं। बस लास्ट पॉइंट बता रहा हूँ, कैसे हमने ऑप्टिमल पोर्टफोलियो चुना है वो आप समझ गए। वी हैव डिवाइडेड द टोटल पार्ट इनटू टोटल थ्योरी इनटू टू पार्ट्स, वन वाज शोइंग द मार्केट अवेलेबिलिटी एंड सेकंड वाज शोइंग द इन्वेस्टर्स चॉइस, और फिर थर्ड पार्ट में हमने क्या किया, दोनों को मिला दी। अब समझ लो एक छोटी सी चीज, एफिशिएंट फ्रंटियर के अंदर ये जो सबसे कम रिस्क वाला पोर्टफोलियो होता है, द ग्लोबल मिनिमम वेरिएंस, ग्लोबल मिनिमम वेरिएंस। और ऑप्टिमल कौन सा था, जो कि इंडक्टेंस कर्व को टेंजेंट करे, तो दिस इज। दूसरी चीज हमेशा याद रखना, इंडिफरेंस कर्व का शेप सबके लिए अलग अलग हो सकता है, लेकिन मार्कोविट्स फ्रंटियर का शेप सबके लिए सेम रहेगा, क्योंकि वो मार्केट की अवेलेबिलिटी बता रहा है। ठीक है, सो इंडिफरेंस कर्व का जो शेप है, चूंकि सबके लिए अलग अलग हो सकता है, एक इंसान का इंडिफरेंस कर्व ऐसा रहेगा, दूसरे का हो सकता है ऐसा। एक जब जब आप टेंजेंट बनाओगे तो किसी व्यक्ति के लिए एक टेंडेंसी यहां से आ सकती है, किसी के लिए टेंडेंसी यहां से भी आ सकती है। ऑप्टिमल का क्या मतलब होता है, जो मुझे खुश करे, जो मुझे सेटिस्फाई करे। तो हो सकता है जो चीज मुझे सेटिस्फाई कर रही है, हो सकता है आपको वो चीज सेटिस्फाई ना करे, लेकिन हम दोनों कहां पे लाए करेंगे, एफिशिएंट फ्रंटियर पे लाए। मेरा कर ये वाला है और आपका कर, बट ऑलवेज बी अबाउट लाइफ और एफिशिएंट फ्रंटियर, राइट। मार्कोविट्स के लिमिटेशंस दो हैं, समझ लीजिए, वो भी खत्म करते हैं फिर हम लोग। मार्कोविट्स के दो लिमिटेशंस क्या है, पहला लिमिटेशन ये है it is impossible practically to make all the construct all the portfolio from all the stocks available in the stock market. We need a very high supercomputers for it. So practically it is difficult to construct so many portfolios and to find out their risk and return unless and until we have supercomputers. Number two, this Markowitz frontiers is not considering risk-free instrument in its portfolio. Markowitz ने अपने efficient frontier में risk-free portfolio का risk-free instrument को consider ही नहीं किया। सबसे पहली चीज होती है, इंसान अगर पैसा कमाता तो सबसे पहले उठा के पैसा कहां रखता है, बैंक में, उसके बाद शेयर मार्केट में जाने की सोचता। So you have forgotten to keep a risk-free instrument or risk-free asset in your portfolio. So our next class will be talking about what happens when we include a risk-free asset into the Markowitz. और वहां से शुरुआत होगी आपकी CML, SML और CAPM. All right? So this is it. लेकिन उस टॉपिक को पढ़ने के पहले एक बारी मैं फिर से शार्प सिंगल इंडेक्स मॉडल आपको पढ़ाऊंगा, बीटा के कॉन्सेप्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे और रिस्क और रिटर्न के एक और सवाल को मास्टर करूंगा। ठीक है, सी यू टुमारो।